फिल्मों में साउंड इफेक्ट ऐसे बनाया जाता है। पार्ट 2। फिल्मों में जो पटाखे फूटने की आवाज होती है, दरअसल इस आवाज को बनाने के लिए गुब्बारे पर कार चलाकर रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 2। फिल्मों में जो हड्डी टूटने की आवाज होती है, दरअसल इस आवाज को बनाने के लिए सब्जी को इस प्रकार तोड़ा जाता है। नंबर 3। फिल्मों में बारिश की आवाज नकली होती है, दरअसल इस आवाज को बनाने के लिए रेत को इस प्रकार गिराया जाता है। नंबर 4। फिल्मों में जो हाइट के दौरान जो आवाज होती है, दरअसल इस आवाज को बनाने के लिए कच्चे मांस पर इस प्रकार पंच मारा जाता है। नंबर 5। फिल्मों में जो थप्पड़ मारने की आवाज होती है, दरअसल चप्पल पटकने की आवाज होती है।